वेलकम टू सरिताज कुकिंग क्लासेस। सर्दियों में अदरक खाकर आप बहुत सी बीमारियों से दूर रह सकते हैं। अदरक का बहुत ही स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है जिसका हम बच्चे इसे खाना पसंद नहीं करते हैं। आज मैं अदरक के गटागट की रेसिपी लेकर आई हूँ जिसे बच्चे बहुत ही आराम से खाएंगे। बहुत आसानी से बन जाते हैं। एक बार बना करके पूरी सर्दियां खा सकते हैं। यदि रेसिपी पसंद आई तो लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं इसे। 1 कप अदरक लिया है, इसका छिलका निकाल करके स्मॉल पीसेस में काट करके अच्छी तरह से वॉश कर लिया है। अब हम एक मिक्सी जार लेंगे, इसे बिना पानी डाले ग्राइंड करके पेस्ट बना लेंगे। हमने इसे ग्राइंड करके पेस्ट बना लिया है। ग्राइंड करने से इसमें जो भी रेशे हैं वो खत्म हो जाते हैं। हम एक ट्रे को लेंगे और इसे घी से ग्रीस कर लेंगे। बाद में हमें ग्रीस करने का टाइम नहीं होगा। आपके पास इस तरह की ट्रे नहीं है तो आप थाली को ग्रीस करके भी तैयार कर सकते हैं। अब हम पैन में 1.5 कप गुड़ को काट करके लेंगे। गुड़ को जब हम काट करके लेते हैं तो ये जल्दी मेल्ट हो जाता है। आप गुड़ की जगह शक्कर भी ले सकते हैं और इसमें 1/4 कप पानी डाल लेंगे। हम मेन इंग्रेडिएंट को कैसे भूल सकते हैं। अब हम ऐड करेंगे जिंजर पेस्ट को। अब हम इन्हें लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। हाई फ्लेम पर गुड़ जल सकता है। गुड़ को मेल्ट होने तक पका लेंगे। गुड़ मेल्ट हो गया है। इसमें स्वाद देने के लिए कुछ मसाले ऐड करेंगे। 1 चम्मच ड्राई तुलसी पाउडर, आधा चम्मच सफ़ेद मिर्च पाउडर और थोड़ा सा काला नमक लेंगे। स्ट्रॉन्ग फ्लेवर पसंद है तो आप काली मिर्च का पाउडर भी डाल सकते हैं। सूखी तुलसी के पत्तों का पाउडर डालने से ये सर्दी जुकाम में बहुत ही फायदेमंद होती है। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। चाशनी के गोली बनने तक इसे पका लेंगे। चाशनी थोड़ी गाढ़ी हो गई है। अब हम एक कटोरी में पानी डाल करके चाशनी को चेक करेंगे। कटोरी में चाशनी को डाल करके कुछ सेकंड रख देंगे। इसमें गोली जैसी बननी चाहिए। चाशनी में गोली नहीं बन रही है तो अब हम इसे कुछ देर और पका लेंगे। आप देख सकते हैं चाशनी में बबल्स बनने स्टार्ट हो गए हैं। अब हम इसे दोबारा से चेक करेंगे। चलिए अब हम दोबारा से चाशनी को चेक करेंगे। चाशनी की गोली बनने लग गई है, ये तैयार हो गई है। अब हम गैस फ्लेम को बंद कर देंगे। हम ग्रीस के हुए टिन में मिक्सचर को डाल देंगे। ये भी बहुत ज़्यादा गर्म है, इसे ठंडा होने में लगभग 1.5 से 2 घंटे लग जाएंगे। अब बहुत ही कम समय में विंटर्स में अदरक के गटागट बना करके तैयार कर सकते हैं। आप इसे कई महीनों तक एयर टाइट कंटेनर में डाल करके स्टोर कर सकते हैं। इस मिक्सचर को रखे हुए 2 घंटे से ज़्यादा हो गए हैं। यह रूम टेम्परेचर पे आ चुका है। अब हम इसे गटागट तैयार कर लेंगे। एक प्लेट में 1/4 कप चाट मसाला लेंगे। अब हम स्पून की सहायता से मिक्सचर को चाट मसाला पे डाल देंगे। स्पून से मेजरमेंट करके बनाएंगे तो गटागट सेम साइज में बनेंगे। अब हम गटागट को चाट मसाला में रोल करेंगे। इनकी राउंड बॉल बना लेंगे। चाट मसाला में रोल करने से बच्चे भी गटागट को आराम से खा लेंगे। हमने सभी गटागट बॉल्स को बना करके तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे एयर टाइट कंटेनर में डाल देंगे। ये हमारे हार्ट के हेल्थ के लिए तो बहुत अच्छे हैं ही। इन्हें खाकर के सर्दी और जुकाम से दूर रह सकते हैं। गले में खराश हो तो मार्केट के कैंडी परचेज ना करके होममेड अदरक वाले गटागट खाएं तो बहुत ही आराम मिलेगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो।